हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू इंडियन किचन स्टूडियो। आज हम आपको बताने जा रहे हैं जुकाम के लिए एक सिरप। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें ज़रूरत है एक पान के पत्ते की, और उस पान के पत्ते में फ्रेंड्स ये ज़रूर होना चाहिए डंडी पीछे का, और एक चुटकी अजवाइन, एक चुटकी नमक, और 5 से 7 बादाम को हम ओखली में हमने कूट के रखा है। ये भी हम इसी में ही डाल देंगे। फिर इन सब चीज़ों को हम एक बर्तन में लेंगे, ये पान और ये सब चीज़ें, और हम एक गिलास पानी इसमें डाल देंगे, और इसे हम गैस पे पकने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, ये जो हमने काढ़ा बनने के लिए रखा था, ये 1 गिलास पानी, अब ये पक कर हमने गैस स्लो कर दिया था, ये आधा गिलास हो चुका है। अभी हम इसे गैस को बंद कर देंगे और इसे हम एक बाउल में छान लेंगे। फ्रेंड्स, ये काढ़ा बनकर अब तैयार हो गया है। इसे दिन में 2 बार लेना है। इसमें से आधा सुबह लेना है और आधा शाम, अगर बड़े हैं तो। अगर बच्चे हैं तो इसमें से 2 चम्मच बच्चों को सुबह देना है और 2 चम्मच शाम को देना है। थैंक यू।